अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तौसीफ खान वेलकम करता हूं आपको एक दफ़ा फिर बजीज जोन में। दोस्तों, आज मैंने ये 12 खानों वाले केज में मच्छियाँ लगा दी हैं। ये देख सकते हैं आप। एक हफ्ते पहले मैंने जो जोड़े छोड़े थे वो अब जो है पेयर बन रहे हैं और मैंने मच्छियाँ ये लगा दी हैं। ये देख सकते हैं आप। ये देखें, मच्छियाँ मैंने लगा दी हैं। ये 12 मच्छियाँ मैंने इसमें लगा दी हैं। आज बस एक अपडेट देनी थी कि मैंने एक हफ्ते पहले जो पेड़ छोड़े थे उसमें मच्छियाँ मैंने लगा दी हैं। ये देखें, एक और जोड़ा, वो मादा फीमेल अभी से चले गई है दुनिया में, नज़र भी आ रही होगी आपको, अंदर बैठी हुई है। ये भी जाना शुरू होगा। इधर भी मैंने लगाई है। और जो है ऊपर ये देखें, ये आखिरी पोर्शन है ऊपर वाला, चौथा। ये देखें, ये एक और ये 2। दोस्तों, ये आपको बस एक अपडेट देनी थी कि मैंने आज मछलियाँ लगाई हैं। एक हफ्ते बाद मैं आपको इसकी प्रोग्रेस दिखाऊंगा कि क्या चलेगा इसमें, क्या आया, ये ब्रीड करेंगे या देर से करेंगे, क्योंकि मैं इनको विटामिन दे रहा हूँ। हर चीज़ मैंने कंप्लीट कर दी है। इनको डी वार्मिंग मैंने कर दी है। इनकी हर तरीक़े से मैंने इनको वो कंप्लीट कर दी है ज़रूरत इनकी, तो किसी किस्म की कमी नहीं होगी। तो इंशाअल्लाह ताला 1-1.5 हफ्ते में मैं आपको इसकी अपडेट फिर दूँगा कि मैंने कुछ मच्छियाँ तो लगाई हैं और जो है फिर क्या रिजल्ट आते हैं। तो दोस्तों, तब तक के लिए इजाज़त दें। दुआओं में मुझे याद रखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।